لاگو کیے جاتے ہیں۔ صارف کا یہ رویہ اور محرک شناخت کرنے کے لیے وہ نیکسٹ اور سینزبری جیسی کمپنیوں کے ساتھ بھی کام کرتی ہیں۔ آپ جو کچھ بھی پہنتے ہیں وہ کسی اور چیز کی علامت ہوتا ہے، یہ محض وہ نہیں جو نظر آ رہا ہے۔ یہاں تک کہ اگر آپ نے پھٹی ہوئی کونیوں والی والا بغیر کلر پرانا سویٹر پہن رکھا ہے، یا آپ ہارڈ ویئر کی دکان سے جوتے خریدتے ہیں، تو وہ بھی آپ ایک سٹائل منتخب کر رہے ہیں۔ فیشن سے بچ کر آپ نکل نہیں سکتے، ایک ہی راستہ ہے اگر آپ خرچ برداشت کر سکیں۔ تو اپنے لیے مختلف چیزوں کا انتخاب کریں۔ فوربس بیل کہتی ہیں، میں ایک ہی مخصوص انداز کو ناپسند کرتی ہوں۔ ایک دن میں کریبین کے سالانہ میلے کی ملکہ ہو سکتی ہوں، تو اگلے دن میں ایک محقق یا کاروباری خاتون یا ایک عام خاتون انسان ہو سکتی ہوں۔ اوپر دی گئی دو تصاویر سے یہ بات اچھی طرح واضح ہوتی ہے۔ عالمی وبا سے پہلے وہ ہر سال ٹرینیڈاڈ کے سالانہ میلے میں جاتی تھیں۔ کپڑے ہتھیار ہیں، آپ کو انہیں جسم کی نمائش کے لیے استعمال کرنا چاہیے، نہ کہ چھپانے کے لیے۔ انسان ان کا سالانہ میلے کے لیے رال پر ماند کا تیار کردہ مخصوص لباس اور وہ یوما بینڈ کا حصہ تھیں۔ تمام ملبوسات ہماری وابستگیوں کا اظہار ہیں، یہ ناگزیر طور پر ہماری نسلوں کا پتہ دیتے ہیں۔ ماضی میں یہ موڈز ورسز راکرز تھے، یہ پھر پنک ہوئے، یا ممکنہ طور پر گوتھ۔ فوربس بیل ہماری چند گہری فرقہ ورانہ درجہ بندیوں سے بچنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ 2016 میں ایک مشہور فیشن ایڈیٹر آئے اور کہا کہ اگر میں سیاہ فام ماڈل کی تصویر بیرونی صفحے پر لگاتا ہوں تو یہ بکے گا نہیں۔ میں یہ بات غلط ثابت کرنا چاہتی تھی، یہ شاید نفسیاتی تباہی کا باعث بن رہا تھا۔ انہوں نے حقیقی مجلے مارکیٹ ریسرچ میں ایک مضمون شائع کیا، جس میں بتایا گیا کہ سیاہ فام ماڈل کی تصویر سے آراستہ ایک پرفیوم کی خریداری کے لیے سیاہ فام لوگ زیادہ قیمت خرچ کرنے کو تیار تھے۔ سیاہ اور گندمی رنگت والے افراد کی قوت خرید حیران کن حد تک مضبوط ہے۔ ہم ان کی نمائندگی میں اضافہ دیکھ رہے ہیں، لیکن سیاہ فام فیشن ماڈلز نسبتاً اب بھی کم نمائندگی رکھتی ہیں۔ لیکن ہمارے ملبوسات ہمارے اپنے بارے میں احساسات کو بھی متاثر کرتے ہیں۔ وہ آپ کی کیفیت خوشگوار بنا سکتے ہیں یا بالکل اس کے برعکس کر سکتے ہیں۔ فوربس بیل ایک تجربے کا حوالہ پیش کرتی ہیں، جس میں لوگوں کو سپرمین والی ٹی شرٹ پہننے کو دی گئی تھی۔ انہوں نے ایسے پابند گروہ کی نسبت خود کو زیادہ مضبوط سمجھا جنہیں سپرمین کٹ فراہم نہیں کی گئی تھی۔ وہ اس نتیجے کو گرین قیاس کہتی ہیں، کیونکہ ہمارے ذہنوں کی وابستگیاں زیادہ تر ثقافت کی پیدا کردہ ہوتی ہیں۔ لیب والا سفید لباس پہنا دراصل آپ کو زیادہ سائنٹیفک بناتا ہے۔ ایک رسمی لباس آپ کو عسکری منصوبہ سازگار کا روپ دیتا ہے، لیکن خالص جسمانی سکون بھی ان کی ایک بنیادی ترین ترجیح ہے۔ اگر آپ ایسے کپڑے پہنیں جو جسمانی ساخت کے مطابق نہیں، تو وہ تکلیف کا باعث بنتے ہیں۔ وہ پہنیں جو آپ کے جسم پر موجودہ لمحے مناسب بیٹھتا ہے۔ جب میری ان سے بات ہوئی تب انہوں نے کھلی سفید شرٹ اور نیچے ٹراؤزر پہن رکھا تھا۔ وہ کہتی ہیں، آرام دہ لباس آپ کو بہتر کام کاج کی آزادی دیتا ہے۔
प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर रिलेटिव फैशन रिलेटेड वीडियोज़। थैंक यू। आपको गैर मुनासिब लिबास से अपनी तवज्जो मुंतशिर नहीं होने देनी चाहिए। सहूलत शहूर के हसूल में मुआविन साबित होती है। शाराए आफाक अमरीकी गुलकार एलिस प्रेसले के जंप सूट का उनके शोर पर किसी हद तक असर था, ये मालूम नहीं। मुझे इतना मालूम है कि ये लिबास का एक टुकड़ा ही था जिस पर एल्विस के तमाम नकालों ने सारी तवज्जो मरकूज रखी। ये भी सच है कि मेरे ख्याल के मुताबिक ये इंजीनियर के कपड़े के इंजीर के पत्तों के बाद तैयार किए गए मज़ाक़ा खेज़ तरीन मलबूसात में से एक था। उसे साबित होता है कि कोई लिबास ऐसा नहीं जैसे जिसे एतबार बख्शने वाला कोई ना कोई मौजूद ना हो, चाहे किसी दूसरे की नज़र में वो कैसा ही बेदा क्यों ना हो। और उस मामले में फॉर्ब्स बेल की भी ऐसी ही राय है। किंग ऑफ रॉक के किरदार में खुद को पेश करने के लिए एल्विस ने बेडंगे और होल्ड मलबूसात इस्तेमाल किए। लिबास साज लिबास के इस्तेमाल से फनकार को अपने किरदार में ढलने के लिए तआवुन फराहम करते हैं। ये नुमायाँ होने के लिए एक तरीके से आगे की बात है। ये उस लिबास से वाबस्ता खसूसियात को अमली शक्ल में पेश करने के का असलूब है। कोई भी उस जंप सूट को देख कर ये नहीं सोचेगा कि वो ख़तरे से खाली है। लोगों को गले लगा कर लगे लोगों को लगेगा वो बोल्ड बेबाक और सनसनी खेज हैं। जो डिज़ाइंस बिल बेलो के नेपोलियन उद अहद से मुतासर होने के लिए एन मुताबिक है। कपड़ों की हर अलमारी एक मखसूस मुआशरा है जो अपनी सकाफत रखती है और ये नॉस्टैल्जिया को मजबूत महफूज रखने की जगह है। वो तमाम पुराने पर्चा जात जिन्हें आप फेंकने की का हौसला नहीं रखते, 18 साल शकीला की जिस्मानी साख्त के मुताबिक फोर्ब्स बेल के पास कसीर तादाद में पार्टी ड्रेस हैं। मैं उन्हें खुद से जुदा नहीं कर सकती, ये वो हैं जो मैं हुआ करती थी। आपके कपड़े मेमोरी बॉक्स की तरह हैं, वो आपको माजी में ले जाते हैं। अपने अपनी कपड़ों की अलमारी में झांकते हुए मुझे लगता है कि अगर ये अगले चंद हज़ार बरसों में दोबारा खोली गई तो उस बात का कभी इम्कान है कि शायद मुझे गलती से कोई पॉल स्मिथ समझ लिया जाए। मैं शायद एक लेबल को हद से ज़्यादा पसंद करने की गुनहगार हूँ। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू फॉर मोर रिलेटिव वीडियोज़ और हाइड इन दिस पेज। सो थैंक यू। मगर क्या बात महज इतनी सी है कि हम बहुत ज़्यादा कपड़े ख़रीद रहे हैं। कपड़ों ने कमोबेश यकीनी तौर पर ना सिर्फ इंसानों को बल्कि पूरे कुर्रे अर्ज़ को किसी हद तक गर्म बनाने और यूं इंसानों के रहने के लिए ज़्यादा तकलीफदा बनाने में अपना किरदार अदा किया है। कचरे की पैदावार और पानी की कसीर इस्तेमाल से कताए नज़र अब दुनिया में 10% कार्बन के अखराज की जिम्मेदार कपड़ा साज की सनत है। 2020 में अंदाजे के मुताबिक 100 अरब नए लिबास तैयार किए गए थे। हम उनकी बहुतात में डूबने के खतरे से दो चार हैं। अपने ही कपड़ों की सख्ती के हाथों मेरे जानने वाले अफराद में से जिसके पास सबसे ज़्यादा कपड़े हैं वो हैं एल्सा।
अलसा उनके पास फर्श से लेकर गोदाम तक, छत तक, और वो काफ़ी ऊंची छत है, कपड़ों के हजारों जोड़े जोड़ों के ढेर लगे हैं, टोपियों की बड़ी तादाद, शूज, जूते, टाइयाँ, डिनर जैकेट्स, वास्केट्स, रक्स के मखसूस लिबास, हर तरह की पोशाकें, मर्दाना और जनाना दोनों। अगरचे उनके पास उसकी माकूल वजह यह है कि वो थिएटर और फिल्म वालों को लिबास बेचती हैं, जब वो किसी एयरपोर्ट पर उतरती हैं तो वो उन्हें इंतज़ार करना पड़ता है, जबकि कन्वेयर बेल्ट पर मर्दों के दर्जनों या उससे भी ज़ायद मुख्तसर ट्राउज़र लगे होते हैं। अपने सामान के साथ मजीद इजाफी सामान ले जाने के लिए उन्हें वाजिबी से रकम अदा करना पड़ती है। जैसा कि वो बहुत जामिया अंदाज में सारी बात कह डालती हैं, मेरे पास बहुत सारा गंद मिला जमा है। शायद उसमें हैरानी की कोई बात नहीं कि वो अफसानों किरदार जैक रिचर्ड की तरह बनने के ख्वाब देखती हैं, जिनके पास सिर्फ वही कपड़े हैं जो बदन पर पहन रखे हों, और जब वो किसी दूसरे के लिए खून खून में रंगे रंगे जाएं तो उतार के फेंक देती हैं, और अपनी जेब में महज दांत साफ करने वाला एक ब्रश रखती हैं। ग्लोबल वार्मिंग के नए अहद में ये नागुजीर है, मुख्तसर लिबास रोज़मर्रा का मामूल बनने जा रहा है। चाहे आप बरहंगी के अलमदार ना हों, लेकिन ये बात तस्लीम करना पड़ेगी कि सब कुछ उतार फेंकने में, बिलखसूस गर्मियों के बेलिबास और तराकी में, एक आज़ादी की एहसास है का एहसास है। यहाँ तक कि ऐसे पेशेवर अफराद जिनका जरिया मुआश ही कपड़े हैं, वो भी दोबारा दोबारा बेलिबास होने की शायद ख्वाहिश रखते हैं।